बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 10 रुपए का स्प्रिंग लगाएं और अपनी बाइक को बेआवाज़ बनाएं। जैसा कि ये मेरे हाथ में आप देख सकते हैं, बहुत सारे दोस्त जो हैं बाइक के इंजन की आवाज़ के लिए परेशान होते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि सिर्फ 10 रुपए की स्प्रिंग के अंदर आप अपनी बाइक के इंजन की आवाज़ को कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बाइक के इंजन की आवाज़ सुनाता हूँ, उसके बाद ये सिर्फ स्प्रिंग लगा के आपकी बाइक के इंजन की आवाज़ को ठीक करने का तरीका बताऊंगा। तो आप आवाज देखें कितनी खतरनाक है। यहाँ पर चंद एहतियात हैं जो आपने जरूर करनी है, क्योंकि ये स्प्रिंग जब आपने लगाना, जब आपकी बाइक की आवाज इंजन की कुछ इस तरह से हो जाए। ये दोस्तों आवाज जो है ये टाइमिंग चेन की है, लेकिन हम इस स्प्रिंग से खत्म करेंगे। बहुत सारे दोस्त ये भी बात बोलेंगे कि हमें इस चीज का पहले से पता है। तो यानी कि दोस्तों मैं उनके लिए नहीं बना रहा, जिनको नहीं पता सिर्फ उनके लिए बना रहा हूँ, ताकि महंगाई का दौर है, हर गरीब का फायदा हो। तो ये दोस्तों हमने इसके चंद बल काटने, और ये जो स्प्रिंग आपने स्पेयर पार्ट वाले से लेना है, उसको बोलना कि हमें ब्रेक राड वाला स्प्रिंग चाहिए, तो वो आपको दे देगा। ये 10 रुपए का स्प्रिंग है। तो दोस्तों इसको हमने 3 से 4 बल इसके काट देने इजाफी जो है। ये देखें, ये मैं काट के आपको दिखा रहा। वीडियो पूरी देखेंगे तो आप घर में खुद भी कर सकते हैं, किसी के पास जाने की जरूरत नहीं। उसके बाद ये 2 अदद बोल्ट होते हैं, एक 17 नंबर का, एक 14 नंबर का। ये 14 नंबर वाला बोल्ट जो है हमने बाहर की तरफ खोल लेना। ये खोलने के बाद ये स्प्रिंग बाहर आ जाएगा, और ये स्प्रिंग जो है हमने कुछ इस तरीके से अंदर लगाना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये स्प्रिंग हम अंदर लगा के और इसको दोबारा से बिठा देंगे, और ये वाला नट जो है हमने लगा देना। ये स्प्रिंग को हमने धक्का दे दिया, और ये नट जो है 14 नंबर का बोल्ट ये हमने टाइट कर देना। अभी आपको दोबारा से बाइक के इंजन की आवाज़ चेक कराएंगे। तो फाइनली अब करने लगे हम बाइक को स्टार्ट। देख सकते हैं, तो आपने देखा बिल्कुल थोड़े से खर्चे में जो है बिल्कुल हमने बाइक को बेआवाज़ कर दिया। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को शेयर करें ताकि और किसी का भी फ़ायदा हो, और आईडी पे पहली बार आए ज़रूर फॉलो करें। अगर मेरे यूट्यूब चैनल पे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा आने वाली वीडियो भी आपको मिल सके।